الحمد لله الحنان المنان الذي خلق الإنسان وعلمه البيان والصلاة والسلام على رسوله سيد الإنس والجان وعلى آله وأصحابه ذوي الخير والإحسان أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون وقال الله تعالى وما الله بغافل عما يعمل الظالمون صدق الله مولانا العظيم بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں درود پاک کا ہدیہ پیش کریں. اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وأصحابه الكرام وابنه الكريم وبارك وسلم صلاة دائمة سرمدا أبدا. عزیزان گرامی وقار, محرم الحرام اسلامی سال کا پہلا مہینہ, اور آپ تمام حضرات جانتے ہیں اس سال کی ابتدا ہو کہ ہر سال, اسلامی مہینے کی ابتدا ہوتے ہی محرم الحرام کے خاندان نبوت کے شہزادگان کی قربانیوں کو یاد دلایا جاتا ہے, اہل بیت اطہار کے نونہالوں کی قربانیاں یاد دلائی جاتی ہیں, اور جب سال ختم ہونے کو آتا ہے ذی الحجہ کا مہینہ, اس وقت بھی دو نبیوں کا ثبات و استقامت اور اسماعیل علیہ السلام کی قربانی یاد دلائی جاتی ہے. ہمارے سال کی ابتدا بھی قربانی سے ہے اور اس کی انتہا ختم بھی قربانی پر ہے. ایک خاص وجہ یہ ہے کہ اسلام کے اندر قربانیاں ہیں, یہ شہادت گہ الفت میں ہے قدم رکھنا, لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا. ہمیشہ سے ایک بات یاد رکھیں, دین اسلام ہم تک جو پہنچا ہے اس میں بڑے بڑے اکابرین, اسلاف, اولیاء کاملین کی بڑی قربانیاں ہیں. اس دین کو ہمارے گھروں تک پہنچانے کے لیے ہمارے اکابرین نے کوڑے بھی کھائے ہیں, پھانسیوں پر بھی لٹک گئے, اور سالوں تک جیلوں میں قید بھی رہے. سب ہو جانے کے باوجود انہوں نے دین اسلام پر کوئی آنچ آنے نہیں دی. ہم تو کربلا کی داستان سناتے سناتے تھک جاتے ہیں, ختم ہو جاتی ہے, اور اس کے بعد جو قربانیاں ہیں دین اسلام میں وہ اور بھی ہیں. مولا امام حسین, امام علی مقام, سید الشہداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت یقیناً پوری دنیا میں جو بھی سنے, چاہے وہ مسلمان ہو کہ غیر مسلمان ہو, رو پڑتا ہے. دردناک حادثہ ہے, رسول اللہ کے شہزادوں کو جس طرح بھوکا اور پیاسا میدان میں رکھا گیا تھا. لیکن میرے عزیزوں, یہ قربانیوں کی ابتدا تو رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زندگی پاک سے شروع ہو چکی تھی, جب آپ نے مکہ مکرمہ میں اعلان نبوت فرمایا. کون سی مشقت نہیں اٹھائی رسول محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے. 3 سال تک مکہ والوں نے سوشل بائیکاٹ کر کے رکھا تھا, کوئی کھانا پانی جانے نہیں دیا جاتا تھا آپ کے شعب میں, آپ کی وہ گھاٹی میں جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خاندان کے ساتھ تھے. ان 3 سالوں میں پتے کھائے, چمڑے ابال کر کے کھائے. یہ قربانیوں کی ابتدا تو زمانے نبوی سے شروع ہو چکی تھی, اور یہ بھی تو قربانی ہے کہ جب آپ حرم میں جائیں تو آپ کی پیٹھ پر اوجھڑی ڈال دی جائے. اور عقبہ بن ابی معیط ایک شخص ایسا ہے جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گلے میں رومال ڈال کر کے گھمایا تھا اور کھینچا تھا, جس کی وجہ سے حضور کے گلے میں سوجن آ گئی تھی. یہ سب قربانیاں ہی تو ہیں. اور مکہ مکرمہ میں عمار بن یاسر اور ان کے والد گرامی کو آگ میں جلایا جاتا تھا, بلال حبشی کو, خباب ابن الارت کو, خبیب ابن عدی کو, زید بن دسنا کو. یہ وہ صحابہ ہیں جن کو مکہ والوں نے تڑپایا ہے, صرف تڑپایا نہیں, ان کے ایک ایک عضو کو کاٹا ہے, انگلیاں کاٹی ہیں, ناخنوں کو کھینچا ہے, کان کاٹے ہیں, ناک کاٹے ہیں. قربانیوں کی ابتدا تو زمانے نبوی میں ہو چکی تھی, اور مرد تو مرد ہے, عورتوں نے بھی قربانیاں دی ہیں. سیدہ بی بی سمیہ جن کو ابو جہل نے گھوڑے کے پیروں سے باندھ کر کے دوڑایا تھا, اور پھر گھوڑا دوڑتے ہوئے آیا تو ان کی شرمگاہ پر تیر مار کر انہیں شہید کیا گیا تھا. یہ پہلی شہیدہ ہیں اسلام میں.
औरतों ने भी कुर्बानियां दी हैं, बच्चों ने भी दी हैं। आज ये एक मैसेज है आप तक कि अल्लाह तबारक व ताला ने कितने सुकून की ज़िंदगी आपको दी, हमें दी है। इस दौर में एक अजान देने के लिए ना हमें कोई दिक्कत है, नमाज पढ़ने के लिए हमें कोई तलवार लेकर नहीं खड़ा है कि अगर सजदे में जाओगे तो सर काट दूंगा, कोई ऐसी मुसीबत नहीं है। रब तबारक व ताला ने बेपनाह आज़ादियाँ दी हैं, प्लस उस पर ये कि हमें अच्छा खिला भी रहा है, अच्छा पिला रहा है, अच्छा पहना रहा है, हमारे दौलत में फरावानी है, सब कुछ है, यहाँ पर आराम ही आराम है, उसके बावजूद हम दीन पर कितने कायम हैं ये देखने की ज़रूरत है। आज हम अपने दीन इस्लाम को अपने घरों में ही अजनबी बना रखे हैं। इस्लाम इस्लाम के नारे तो हम लगाते हैं, लेकिन इस इस्लाम को ना हम अपनी बच्चियों पर देखना चाहते हैं, ना बीवियों पर देखना चाहते हैं। इनको नंगा घुमाएंगे, उस वक्त इस्लाम कहाँ है? इस्लाम के नारे लगाने वाले हैं, यकीनन इस्लाम से तुम्हारी अगर मोहब्बत है तो तुम्हें इस्लाम को अपने घर में भी देखना होगा। अपने घर के अंदर भी जब नंगा नाच रहे हों और औरतें बेपर्दा बाहर जा रही हों, तो उस वक्त तुम दीन इस्लाम को तो बेपर्दा करके भेज रहे हो। इस्लाम से मोहब्बत का माना यह है कि आप अपने ऊपर भी इस्लाम को पसंद करो और अपने घर वालों पे भी इस्लाम को पसंद करो। ये नहीं है कि इस्लाम को हमने अपने घरों में अजनबी बना रखा है, दूसरा आए। हैरत की बात है, इस्लाम तो हमें मस्जिदों में तो नज़र आ जाता है, जुमा में अगर आ गए सबके सब सजदा रेज हैं, लेकिन यही इस्लाम शादियों के महलों में क्यों नहीं नजर आता? जब शादियां होती हैं मुसलमानों की, बड़े अमीरों की, तो वहां इस्लाम क्यों नहीं नजर आता? मेरे अजीजों, कहीं तो हम ना इंसाफी कर रहे हैं। हम अपने हाथों अपने दीन को तबाह करने की कोशिश करते हैं, अनजाने में ही सही, लेकिन एक बहुत बड़ा ऐसा अमल है जिसका खमियाजा हमारी नस्लों को भुगतना पड़ेगा। आपको मैं मिसाल बता दूं, सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु दस्तरखान पर बैठे, इस्लाम को कैसे घर में पसंद करते थे। इस्लाम तो इस्लाम है, बेटे ने एक मर्तबा इतना कहा कि ये लौकी की सब्जी जो बनी हुई है ये मुझे अच्छी नहीं लगती है। सिद्दीक अकबर रब तआला ने तलवार निकाल ली और कहा उठ जा मेरे दस्तरखान से, दस्तरखान से उठ जा। कहा अब्बा जान, मैंने तो सिर्फ सब्जी के बारे में कहा। कहा इस सब्जी के बारे में हरगिज ना कहना, इसलिए कि मेरे रसूल को पसंद थी, मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की पसंदीदा सब्जी है, और अगर तुझको ये नहीं पसंद है तो मैं ऐसा बेटा नहीं बर्दाश्त कर सकता जिसको रसूलुल्लाह की पसंद ना पसंद हो। ये इस्लाम अपने घरों में भी देखना वो चाहते थे। वो तो सुन्नत मुस्तफा, हालांकि सब्जी के मुतालिक इख्तियार है, आपको जो खाना है खाएं, फ़र्ज वाजिब या हराम नाजायज तो नहीं है, लेकिन सिद्दीक अकबर रब्बा तआला का ईमान बहुत बुलंद था। अज़ीज़ा निगरा में वक़ार, जब हम ये इनकलाब अपने घरों में भी लाएंगे, इन कुर्बानियों को देना पड़ेगा, तो इंशाअल्लाह नजीज वो दिन दूर नहीं कि बहारें हमारे घरों से निकलेंगी इंशाअल्लाह। मैं चंद बातें आपके सामने रखता हूँ कि कुर्बानियों की इब्तिदा ज़माने नबवी से हुई, और फिर वह हिजरत भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी कुर्बानी ही तो है, अपना वतन छोड़ना और दूसरे शहर जाकर आबाद होना, फिर पूरे साथियों का साथ चलना, एक बहुत बड़ी कुर्बानी है। जब शहर मक्का छूट गया और अपने मदीने में आबाद हुए हैं, तो क्या ये कुर्बानी नहीं है अपना वतन असली छोड़ना? फिर वहाँ जाने के बाद मुसलसल जंगें और लोगों का मुकाबला, 10 साल तक तकरीबन 17 जंगें, साल भर का भी मौका नहीं मिलता था सांस लेने का, ये भी तो कुर्बानियाँ हैं। कितने अजीम सहाबा जंगों में शहीद हुए, एक ही जंगे उहद में 70 सहाबा गए, जिनमें रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सगे चचा, उनके सफ़ीर, उनके ख़ास सहाबा शहीद होते गए। ये सब चीज़ें देखकर सब्र कर ले जाना, ये बहुत बड़ी कुर्बानी है। और इन कुर्बानियों की इब्तिदा जब हुजूर के ज़माने से हुई थी, तो खुलफाए राशिदीन के ज़माने में भी चली, और फिर करबला के मैदान में ये खुल करके सामने देखने को मिला। दुनिया की एक ऐसी अजीम कुर्बानी जिसमें खानदान रसूल का बच्चा बच्चा अपनी जान लेकर मैदान में उतरा, और कोई पीछे भागने की बात न किया, गर्दनें उनकी कट गईं, बल्कि एक दूसरे को कटते हुए देखते भी रहे सुबह से शाम तक।
कोई ये नहीं कहा मेरा भाई अब कट गया, इसके ऊपर घोड़े दौड़ चुके हैं, मैं तो अपनी जान बचाऊं। हत्ता के जो बीमार खीमे में सो रहे थे ज़ैनुल आबिदीन इमाम सज्जाद, बीमार थे, बुखार ज़दा थे, उसके बावजूद वो अपने बिस्तर से खड़े हो रहे थे कि सब जब जा चुके तो मुझे भी जाने की इजाजत मिले। इमाम हुसैन ने उनको तक देखा तो आप रो पड़े और कहा मेरी नस्ल तुझसे चलनी है और तुम आराम करो, मेरे बाद खानदान नबूवत की इन औरतों को कौन ले जाएगा, कौन इनका सहारा होगा। इमाम ज़ैनुल आबिदीन इस बात पर रोते रहे जिंदगी भर कि मुझे मैदान में उतरने नहीं दिया गया है। तो कैसा जज्बा था उनका, कुर्बानियां तो उनकी माओ ने उनकी गुट्टी में पिलाया था, उनको बचपन से यह जज्बा दिया गया था, इसीलिए वो मैदान में डटे रहे, जमे रहे। अजीजा ने गरा में वकार, मैं आपको एक बात बता दूं कि अल्लाह तबारक व ताला उसका एक कानून है, उसका एक दस्तूर है, वो अपने बंदों से इम्तिहान लेता है और उसके बाद जालिमों को उनके अंजाम तक पहुंचाता भी है। बाज लोग ये सोचते हैं कि हम अभी उतरे और अल्लाह की मदद आ जाए और अल्लाह ताला ऐसी मदद करे कि सब काफिर दुश्मन यानी इस्लाम जितने इनके दांत खट्टे हो जाएं, ये सरनिगु हो जाएं, ये खायब व खासिर हो जाएं, जलील हो जाएं, ये ठीक है, तमन्ना है, लेकिन तुम्हें तारीख ये देखनी पड़ेगी रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के जमाने से। अगर हुजूर दुआ कर देते मदीने में बैठकर तो क्या वो मक्का के हजार काफिर जो बद्र में आ रहे थे जमीन में नहीं धंस जाते, क्या उनके लिए आसमान से अजाब नहीं आ जाता जो उन्हें गिरफ्तार कर लेता। हुजूर मदीने में बैठकर दुआ नहीं कर रहे थे बल्कि 313 निहत्ते सहाबा को लेकर बद्र के मैदान में उतरे और वो भी रोजे के आलम में है, रमजान का महीना है, पैदल चल करके गए, चार घोड़े हैं सब 313 के पास, तलवारें सबके पास नहीं, ये एक अजीम इम्तिहान के लिए उतारा गया। और जब सब सहाबा ने ये अपना हौसला और अपनी इस्तिकामत दिखा दी तब रात के वक्त रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूं दुआ की कि अल्लाह इस जमात को अगर तूने फतह नहीं दी तो कयामत तक इस जमीन पर सजदा करने वाला कोई नहीं आएगा। अब ये महबूब की दुआ थी, मुनाजात थी अपने रब की बारगाह में, फिर अल्लाह ताला ने रोशन फतह अता फरमाई। ये नहीं है कि हम अपनी मस्जिदों में बैठ करके तस्बीह पढ़ें और दुआएं करते रहें, हमें अमली मैदान में उतरना चाहिए। अब अमली मैदान में उतरने का मतलब क्या है, हर कोई फौरन अपना जहन यहां दौड़ाता है कि हम तलवार लेकर के, बंदूक लेकर के, चाकू लेकर के मैदान में उतर जाएं और लोगों को डराएं। नहीं, देखिए एक बात याद रखें, मुकाबला करने की सिमतें अलग हैं, तकाजे अलग हैं, हर जमाने में हर तरह से हर इलाके में अलग अलग अंदाज से हक व बातिल की जंगें हुई हैं। ये जरूरी नहीं है कि हर हक व बातिल की जंग में तलवार ही उठाई जाए, जरूरी नहीं होता, हर हक व बातिल की जंग में चाकू छुरी और बंदूक ही उठाया जाए, नहीं, वो आखिरी दौर होता है। हक व बातिल की जंगों में हमारे अजीम औलिया इकराम ने भी लड़ाइयां लड़ी हैं। कैसे, जब बातिल सर उभारता है तो बच्चों को अमली तौर पर मैदान में उतार करके मेरे मुस्तफा के अखलाक पहना देना, यह भी एक अजीम जंग है, उन बातिल कुवतों के सामने एक अजीम जंग है। जिस चीज की वो जड़ें काटने पर लगे हुए हैं उन जड़ों को फिर से पानी दे देना, ये एक अजीम जंग है। आज तुम्हारी तारीख की जड़ें काटना चाहते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पर एक मैली चादर डालना चाहते हैं। ये सारे कुफ्फार और मुशरिकीन मिलकर के पूरी दुनिया में प्लानिंग नहीं कर रहे हैं, हुजूर की गुस्ताखियां, इस्लाम की गुस्ताखियां रब्बुल आलमीन की बारगाह में। आप कभी महसूस करते हैं, एक्स मुस्लिम नाम से तो बहुत सारे लोगों को ला करके हॉट सीट पर बिठाया जाता है, एक्स हिंदू देखा, एक्स क्रिश्चियन देखा, कि जो क्रिश्चियनिटी छोड़ करके आया हो या हिंदुइज्म को छोड़ करके आया हो उसको भी लाकर हॉट सीट पर बिठाकर उससे डिबेट किया जाता, नहीं, एक्स मुस्लिम, ये बाज़ाब्ता प्री प्लान होते हैं, ये पूरे पैदा किए हुए कुत्ते होते हैं जिनको पाल करके लाया जाता है। मैं सिर्फ आपको एक मिसाल दे रहा हूं, पूरी दुनिया जब निशाने पर रख चुकी है तारीख इस्लाम को, कुरान को, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात को,
इन हालात में अब तुम खुद हालत जंग में हो। अगर आपको ऐसा लगता है कि जब जंग का मैदान होगा तब हम भी उतरेंगे, ये सोचना बंद करो जंग का मैदान होगा तब उतरेंगे नहीं, बल्कि फिलहाल आप जंग के मैदान में हैं ऑलरेडी। हम रोजाना देख रहे हैं ये सारे हालात, हम हालत जंग में, हालत अमन में नहीं है। और जब बंदा हालत जंग में होता है तो उसे सोना और उसे खेलना, उसे अय्याशी करना जेब नहीं देता। मुझे एक बात बताओ, जब तुम्हारे घर के सामने तुम्हारे बाप का या भाई का या मां का जनाजा रखा हुआ हो और तुम घर में अंदर टीवी चालू करके और गेम खेलते हुए बैठे हो, क्या ये दुनियावी अखलाक के एतबार से कोई आपकी तारीफ कर सकता है? बल्कि तुम्हारा जमीर खुद तुम्हें इस बात की इजाजत नहीं देगा। मेरे घर के दरवाजे पर मेरे घर का जनाजा रखा है और इस वक्त अरे हाल तो ये होता है लोग चूल्हा बंद कर देते हैं, खाना नहीं पकता घरों में। तो जब उम्मते मुस्तफा पर ऐसे सख्त हालात आए हैं तो जवानों से मैं यही कहता हूं, कुछ वक्त तो निकालो कुरान पाक के लिए, कुछ वक्त तो निकालो रसूल मोहतरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शरीयत ताहिरा के लिए। आज अगर तुम नहीं उठे और तुमने अपने अमली मैदान में कोशिशें नहीं की तो फिर बात यही है कि उम्मत इस वक्त इन हालात से गुजर रही थी कि रोजाना मुल्क शाम, फिलिस्तीन, यमन, इराक, हर जगह से बच्चों की चीखें आती रहीं और हम तो मौज मस्ती में रहे। आप लोगों का एक सवाल हो सकता है, हमें क्या करना चाहिए? मेरे अजीजों, दिल को नरम कर देना ये भी बहुत बड़ा कमाल है। अपने दिल को नरम कर लो, बस यहां बैठे हो, तुम जा नहीं सकते उतने बड़ी दूर और वहां जाकर के मुकाबला नहीं कर सकते, ये हमें भी तस्लीम है, हमें भी पता है, लेकिन हमारा तकाजा सिर्फ इतना है यहां बैठे हुए दिल सख्त तो ना करो। दिल में अगर तुम्हारे नरमी आ गई, यही अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में कबूलियत की अलामत है। दिलों को नरम कर लेना और अल्लाह ताला की तरफ दौड़ने की ख्वाहिश पैदा कर लेना, बस इतनी सी बात है। मैं उस आयत करीमा को मुकम्मल कर दूं, अल्लाह ने फरमाया कि जालिम अनकरीब जान लेंगे कि किस पलटी पर वो मुंह खाकर गिरेंगे। अल्लाह ताला जालिमों को उनके अंजाम तक पहुंचाएगा। तारीख में ये बात मौजूद है, जुल्म एक हद तक जाता है उसके बाद फिर करवट लेता है। अलहक को यालू वला युला ले, हक गालिब होकर रहेगा उस पर, अल्लाह किसी और को गालिब नहीं करेगा। हाँ, चंद दिनों के लिए चांद पर भी गहन लग जाता है, लेकिन इसका मतलब नहीं कि चांद काला हो गया। जब गहन हटता है तो फिर चांद अपने शबाब के साथ चमकता भी है। अगर खानदान नबुवत पर करबला जैसा वाकया पेश आया है तो इसका मतलब यह नहीं है कि नबी का खानदान मिट गया। दुनिया आज भी जानती है, पूरी दुनिया के चप्पे चप्पे में मेरे मुस्तफा का खानदान आबाद है, सादात की खुशबू हर जगह मौजूद है, लेकिन तख्त पर बैठे हुए शाही हुक्मरानों के खानदान कहां चले गए? यजीद के बच्चे कहां हैं? यजीद का खानदान कहां है? कोई नहीं बता पाता। इसलिए याद रखो, रब तबारक व तआला कुरान में फरमाता है कि जालिम अनकरीब ये जान लेंगे कि वो किस पलटी पर गिराए जाएंगे। अब एक बात मैं आपको बताऊं, हालात फिर से हमारे साथ ऐसी ही हैं, करबला वाकई होने को है और यजीदी फितने जन्म ले चुके हैं, जगह जगह यजीद हैं और वो अपने ताकत के जोर पर पूरी दुनिया के निजाम को बदलना चाहते हैं। अब हम पूरी दुनिया में ना जाएं तो अपने मुल्क में हम हालात देख रहे हैं। यहां पर अब हुसैन आजम के किरदार को जिंदा करने की जरूरत है। हम छोटी छोटी सी बातों पर बिलक उठते हैं, तड़प उठते हैं, कहां हुसैन आजम की किरदार? करबला के मैदान में उतरना बहुत दूर की बात है, हम छोटा सा किसी का ताना दिया हुआ बर्दाश्त नहीं कर पाते, हम छोटी लड़ाइयों में आपे से बाहर हो जाते हैं, आसमान सर पर उठा लेते हैं। इमाम हुसैन सैयदुश्शुहदा की बात मैं बताता हूं। सैयदना गौस गवालियारी रहमतुल्लाह अलैह एक बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं, अल्लाह के वली, बड़े सब्र वाले थे। उनकी एक मिसाल मैं आपके सामने रखता हूं। वो एक बार रास्ते से जा रहे थे, डाकू कुछ रास्ते पर परेशान कर रहे थे, कभी उनका जुब्बा खींचा, कभी उनका मामा खींचा। तो उनके मुरीद साथ में थे और उनके साथ उनकी एक नवासी थी, छोटी सी 8 साल की या 7 साल की बच्ची थी,
उसको साथ में लेकर चल रहे थे। तो ये जो गुंडे थे, मवाली थे, वो कभी आपका जुब्बा खींचे, कभी अमामा खींचे, तो उनके मुरीद कहते हुजूर आपकी शान इतनी बुलंद, इन जालिमों को देखें कैसी शरारत कर रहे हैं, इनको कुछ अंजाम तक पहुंचाएं। सैयदना गौस गवालियरी ने कहा हम अहले सुलूक हैं, अल्लाह की तरफ चलने वाले, हम जलाल का इजहार नहीं करते, हम सब्र करते हैं, हम सब्र करते हैं। आगे चलने के बाद कुछ और बदमाशों ने उन पर धूल फेंका, मिट्टी फेंकी, आपने कपड़े झाड़ लिए और कहा हम अहले सुलूक हैं, सब्र करते हैं, जवाब नहीं देते इन दिए हुए मजालिम के, हम जल्दी जवाब नहीं देते। मुरीद बार बार कहता था हुजूर इनको हिलाकत की दुआ कर दें, कहा नहीं, अहलुल्लाह अल्लाह वाले बद्दुआ नहीं करेंगे, सब्र करते हैं। आगे चलने के बाद एक डाकू ने उनकी छोटी सी जो नवासी थी उसके कान में जो बालियां थीं उंगली डाल करके यूं खींचा कि बच्ची का कान फट गया, बच्ची का कान फट गया। सैयदना गौस गवालियरी ने देखा बच्ची का खून, बच्ची का कान लहूलुहान है, सिर्फ आपने उंगली से यूं इशारा किया, ए रब्बल आलमीन इसको तबाह फरमा। वो जो गुंडा मवाली था जिसने उंगली डालकर कान फाड़ा था हवा में उड़ा और वापस ऐसे पत्थर पर पटक दिया गया कि सर फट गया, जगह पर मर गया। अब ये वाकया मैं यहां बीच में क्यों कह रहा हूं, इसका क्या रिलेशन है? मुरीद सादिक साथ में थे, कहा हुजूर आप तो कह रहे थे आप अहलुल्लाह हैं, आप मजालिम का जवाब नहीं देते, बच्ची के कान पड़ जाते ही आपने तो उसको हिलाक कर दिया। सैयदना गौस गवालियरे ने तारीखी जुमला कहा मियां ये हम सब क्या कयामत तक आने वाले अपने ऊपर आने वाले मजालिम को तो देख सकते हैं, बच्चों की तकलीफ को गवारा कर लेना सिर्फ इमाम हुसैन का काम है, सिर्फ सब इस सब्र के दर्जे पर, वो सिर्फ करबला की दास्तान में है, बाकी कोई नहीं बर्दाश्त करता। यह हकीकत है मेरे अजीजों, औलिया इकराम की भी फहरिस्त देख लें, उन पर जो जुल्म हुए हैं सब बर्दाश्त किए गए, लेकिन सामने अगर किसी बाप के बच्चे को तड़पाया जाए यह गवारा नहीं होता। आज भी हमारी कैफियत यह है, हम बुखार को सह लेंगे, हम बीमारियों को सह लेंगे, लेकिन बच्चा अगर थोड़ी देर सर्दी में भी आ जाए हमारा दिल गवारा नहीं करता, हम उसे सीने से लगाएं, कभी इधर भागे कभी उधर भागे, डॉक्टरों के चक्कर लगाएं, बच्चों की तकलीफ बाप नहीं देख पाता। अब इस बात को सुन करके फिर अंदाजा लगाओ करबला के मैदान में उस हुसैन का कलेजा कितना बड़ा था जिन्होंने अपने जवान बेटे अली अकबर की लाश अपने कंधे पर उठाकर लाए, और वो भी टुकड़े हो चुकी लाश जिसके टुकड़े हो चुके थे, और अपने सगे भतीजे इमाम कासिम की लाश जिस पर घोड़े दौड़ चुके हैं, और फिर उस पर तुरफा ये कि 6 माह के छोटे बच्चे को जब उनके हाथ में मौजूद पानी की तलब लेकर आने पर गले पर तीर चला दिया जाए, बच्चा जब हाथों में खून में लथपथ हो, इस मंजर को देखकर दुनिया की कौन सी हस्ती है जो बर्दाश्त कर पाए? अपने सगे भाई को कटते हुए हाथ देखा अब्बास अलमबरदार को, और उसके बाद उनके सीने पर नेजा मारकर जब यजीदियों ने शहीद किया, तब तक मैंने देखा है तारीख में इमाम हुसैन ने सिर्फ इतनी बात कही जिनकी उम्र 60 साल के करीब हो चुकी है, 60 साल के उम्र के करीब रब्बुल आलमीन की बारगाह में सिर्फ इतना कहा अल आना इनकसर दहरी, ए अल्लाह मेरी रीढ़ की हड्डी टूट गई, तेरे अलावा किससे शिकायत करूं, तेरे अलावा किससे मैं शिकायत करूं। अजीजा ने गिरामी वकार, इस पूरे मैदान करबला में एक अहम मैसेज यही है कि हम अपनी छोटी चीजों को जब बर्दाश्त नहीं कर पाते तो बड़ी चीजों का मुकाबला क्या कर सकेंगे। बर्दाश्त की ताकत भी बढ़ाना बहुत जरूरी है। औलिया इकराम की सीरत में अगर देखेंगे आप, तसव्वुफ में एक बाब है, वो खिलाफत उस वक्त तक देते नहीं थे जब तक मुरीद को प्यास बर्दाश्त करने की ताकत ना आ जाए, भूख बर्दाश्त करने की ताकत ना आ जाए, और लोगों के मजालिम सहने की ताकत ना आ जाए, तब तक मारेरा मुतहरा में तो बाजाबता इस पर तरबियत दी जाती थी, खास तौर पर मछली खिलाकर रात में यूं ही दरवाजा बंद करके सुला दिया जाता, सुबह तक वो बंदा तड़पता रहता, पानी नहीं देते। और अगर कोई
बहुत ज्यादा उतावला हो जाता कि पानी नहीं पानी नहीं, तो उसको भेज दिया जाता, जा तू यहां की खिलाफत लेने का अहल नहीं है। बर्दाश्त की ताकत पैदा करना मुसलमान के लिए बहुत जरूरी है। और यही करबला के मैदान में हमें एक बहुत बड़ा अजीम पैगाम मिला है। मर्द तो मर्द है, एक दानिश्वर ने बहुत अच्छी बात लिखी है, करबला में मौतें तो हुई, हुसैन आजम की मौत, शहादत, अली अकबर की शहादत, इमाम कासिम की शहादत, सबकी एक बार हुई, लेकिन इस मैदान में सबसे बड़ा जिगर रखने वाली कोई शख्सियत है तो सैयदा जैनब है, जो पूरे मैदान को देखती भी रही। उनके बच्चे भी सामने शहीद हुए, भाई शहीद हुआ है, भतीजे भांजे सब शहीद हुए, और उसके बाद जो हालात होते हैं सबकी मौत के बाद, जब उनको बंदी बनाकर कैदी बनाकर दिमश्क तक ले जाया जा रहा हो जंजीर बांध करके, रसूलुल्लाह की वो शहजादी ने कितना सहा होगा। यजीद के दरबार में पहुंचने के बाद उन्होंने अपने अंदर जितना था सब निकाल दिया। आज 1400 साल हो गए सैयदा जैनब का दिया हुआ खुतबा जो दिमश्क की जामा मस्जिद में या यजीद के दरबार में, आज तक हर्फ बहर्फ सलामत है। लोग आज उसको पढ़ते हैं तो रो पड़ते हैं, सैयदा जैनब ने जो खुतबा दिया था। एक ही जुमला अगर मैं बताऊं मेरे अजीज, सैयदा जैनब ने कहा था, दुनिया की हर मां अपने बेटे पर रोती है अगर बेटा इंतकाल हो जाए, हर बहन अपने भाई की मौत पर रोती है, हर फूफी अपने भतीजे की मौत पर रोती है, लेकिन जैनब के लिए यह तलाश करना ही मुश्किल है, वो रोए तो किस पर रोए, भाई पर कि बेटे पर कि भतीजे पर कि भांजे पर, सबकी लाशें एक साथ हैं। अजीजा नगरा में वकार, करबला के इस मैदान में बहुत अजीम पैगामात दुनिया को मिले हैं, आप सुन ही रहे हैं और हर साल सुनते रहते हैं। इसका खुलासा सिर्फ इतना ही है कि अपने दिलों को जवान रखो, बेदार रखो, सहने की ताकत भी, और उसके अलावा एक बात और कि जुल्म ज्यादा देर तक नहीं चल सकता, अल्लाह ताला की मदद आ ही जाती है। आपको यह नहीं कहा गया कि जुल्म सहते हुए तुम खामोश रह जाओ, नहीं, मार बर्दाश्त की जा सकती है, फांसी बर्दाश्त की जा सकती है, लेकिन जुबानी खामोश नहीं रहा जा सकता, हक बात मौत तक कही जानी चाहिए। यह पैगाम है, इसका कोई उल्टा मैसेज यह ना ले ले, सहने की ताकत का मतलब यह नहीं है कि खामोशी से सहता रहे, बल्कि इस पर तो जालिमों को खुशी है कि हमने मारा देखो चुप हो गया, नहीं, सहने की ताकत का मतलब यह है कि तुम जुल्म तो सह लो, शिकायत उससे नहीं बल्कि जिस बात पर तुम्हें जुल्म दिया जा रहा है, वह इस्लाम की हक्कानियत पर हजार कोड़े लग जाएं लेकिन तुम्हें उस बात पर कायम रहना जरूरी है। आज जैसे मॉब लिंचिंग के हालात आ गए, नौजवानों को बांध करके मार करके उनसे कहा गया कि इनका नाम लो उनका नाम लो, ये हालात से जुल्म तो हो ही गया, उन बच्चों ने सह लिया, मरना तो वैसे भी था लेकिन किसी और का नाम लेकर के क्यों अल्लाह अकबर कहकर जाए, तो इस पर अजीम शहादत का सवाब भी है, बल्कि उन शहीदों को मौला हुसैन की पड़ोसी होने का शरफ हासिल होगा। इन हालात के तकाजों के एतबार से मैं सिर्फ आपको यही कहना चाहूंगा कि अपने घरों में दीन इस्लाम को पसंद करो। इमाम हुसैन की आखिरी वसीयत जो अपनी बेटी के लिए थी, वो हर बाप अपनी बेटी को आज वसीयत करके जाए, हर बाप अपनी बेटी को वसीयत करके जाए। सैयदा सकीना जो 9 साल की थी, और इमाम हुसैन जब करबला के मैदान में आखिरी मर्तबा जा रहे थे तो अपनी बेटी को ये कहा था कि बेटी जो कुछ भी हो जाए, हालात जितने भी बदल जाएं, तुम रसूलुल्लाह के खानदान से हो, अपने पर्दे की हिफाजत करना, अपने हिजाब की हिफाजत करना। यही बात तो है, दिमश्क के बाजार में जब इमाम हुसैन का सर लेकर जा रहे थे ना, सब भीड़ लगी थी लोगों की देखने की, हजरत सकीना और दूसरी औरतें भी पीछे थीं, एक सहाबी रसूल उस जमाने में 80 साल के हो चुके थे, वो आए, उन्होंने ये लुटा हुआ काफिला देखा तो रो पड़े, और करीब आए सैयदा बीबी सकीना छोटी सी थी, कहा बेटी तुम किसकी बेटी हो? लड़की ने कहा ये जो सर झा रहा है मैं उसी की बेटी हूं। वो सहाबी फूट फूट कर रोए, कहा ए बच्ची
मैं बरसों से मुल्क शाम में हूं, मैं रसूलुल्लाह का सहाबी हूं, इस गर्दन को चूमते हुए देखा है मैंने रसूलुल्लाह को, जिसको आज उनकी उम्मत नेजे पर ले जा रही है। ए मेरी बच्ची, कोई हाजत हो तो बताओ, मैं यहीं का रहने वाला हूं। उस बच्ची ने 9 साल की उम्र में, जबकि काफिला लुटा हुआ जा रहा है, कहा कि पहली बात तो इस दयारे गरीब में हमसे कोई पूछने वाला तो आया, और अगर आप पूछते हैं हमारी कोई हाजत है, ये भूखा काफिला था, ये प्यासा काफिला था, तड़प कर कहती कि खाना पानी तो ले आओ। कमाल है, सैयदा सकीना ने कहा, बाबा जान आप अगर हमारी हाजत पूछने आए तो सिर्फ इतना कर दें कि ये जो सर लेकर के जा रहे हैं इनको थोड़ा आगे बढ़ा दें, हमारे काफिले से आगे बढ़ा दें। कहा, बच्ची ऐसा क्यों कह रही हो? कहा, इसलिए कि सर हुसैन को देखने के लिए बहुत सारे लोगों की भीड़ आ रही है, और सर देखने के चक्कर में हमारे पर्दे की हिफाजत नहीं हो रही है। बाबा का सर आगे ले जाओ, यह है पैगाम हुसैन, अपने घर में इस्लाम को पसंद करना। और उनकी शहजादियों ने दुनिया को दिखाया है, बाप का सर ले जाने के वक्त भी अगर उन्होंने किसी चीज का ख्याल किया है तो रसूलुल्लाह की शरीयत का ख्याल किया है। यहां हमारे घर में नॉर्मल भी किसी की मौत हो जाए तो औरतें तो बेपर्दा बाहर निकल आएंगे, न इनके सरों के दुपट्टों का ख्याल है, ये माथा पीटना सीटना पीटना, इनको तो कोई होश और हवास नहीं रहता। चाहे जैसी हालात आ जाए, पैगाम हुसैन यही है, आखिरी करबला के मैदान का मैसेज अपनी बेटी के लिए यही था कि बेटी हालात जितने भी बदल जाए, तुम अपने पर्दे की हिफाजत रखना, अपने हिजाब की हिफाजत करना। क्यों पैगाम ना देते हुसैन? इसलिए कि उस गोद में पला हुआ हुसैन है जो फातिमा का लाडला, जिसको किसी आंचल ने, जिसके आंचल ने आज तक ना देखा महरो माह ने, आला हजरत ने फरमाया, चांद और सूरज ने जिसके आंचल को ना देखा हो, उस रिदाए इफ्फत पे लाखों सलाम सैयदा तैयबा जाहिरा, उस जाने अहमद की राहत पे लाखों सलाम। उस हुसैन आजम का पैगाम क्यों नहीं होता? मां को देखा था, मां की वसीयत को भी सुना था कि रात के वक्त जनाजा ले जाए, कोई जनाजे को भी देखने ना पाए। अजीजा ने गिरा में उकार, ये बात सिर्फ इसलिए कह रहा हूं कि आज बदलो, अपने घरों में इस्लाम पसंद करो, ये नहीं कि इस्लाम जिंदाबाद इस्लाम जिंदाबाद हम नारे लगाएं और अपनी बीवी पर भी इस्लाम पसंद नहीं, अपनी बेटियों पर इस्लाम पसंद नहीं, अपने घर की बच्चियों पर इस्लाम पसंद नहीं, इनको नंगा घुमाना तुम्हें शौक हो, फिर कौन सी इस्लाम जिंदाबाद के नारे हैं। पहले अपने घरों से इसकी शुरुआत हो। तो मैं समझता हूं करबला का पैगाम हर घर में पहुंच गया। रब्बुल आलमीन की बारगाह में दुआ है, मौला करीम कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। कदीर जब्बार खुदा हमारे घरों में हुसैन आजम की मोहब्बत में पलने वाले जवान पैदा फरमा, हमारी बच्चियों को सैयद कायनात फातिमा जहरा की कनीजाओं में शामिल फरमा, कयामत के दिन अहले बैत नबूवत और रसूलुल्लाह के सहाबा के साथ हमारा हशर अता फरमा। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।